जैशे किशना दोस्तों मैं मीतू हम सब के चानल बी परफेक्ट मीतू शुभाई मैं आप सब का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आप सब स्वस्त होंगे और मस्त होंगे तो दोस्तों आज इस चोटी से अलबम के थू मैं अपनी लगबक 18-19 साल पुरानी स्वीट मेंबरीज आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ जिसमें जब मेरी शादी हुई थी शुभम हो चुका था यानि की मेरा बड़ा बेटा हो चुका था और हम उसको लेके पहली बार मे दिवाली साथ में सेलिब्रेट करी थी और इसमें मैं आपको दो मेंबर्स ऐसे भी दिखाऊंगी मेरे ससुराल के जो अभी हमारे बीच नहीं है एक तो रिसेंट अभी हमारी भावी जो में चोड़के गई है और दूसरे मेरे ससुर जी तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपके स मेरे बड़ी जिठानी है और यहाँ पर मैं हूँ जब हम मंदिर के दरशन करने था हमने सीड़े पर फोटो के चुवाई थी और यहाँ पर यह देखिए यह हमारे सेके नमबर वाले भावी नहीं रही है उनके हस्बेंड और यह बीच में मेरे हस्बेंड है मेरा बड़ा ब तो यह देखिए यह बावु हमारे कुछ इसरा से धूती कुर्ता बगारा पहनते थे और ठंड बहुत थी और दिवाली हम लोग अपने सुस्राल गए थे यानि कि मैं गई थी यहाँ देखिए मेरे ससुर जी है यहाँ बीच में मेरा बेटा है और यह तीनों जो भावी रि जिठानी है उनका चोटा बेटा और यह मेरा शुभम क्योंकि शादी के कुछ साल बाद में गौले रही दी तो यह वहां के पिक्स है जहां पर हम लोग रेंट पे रहते थे पहले यहाँ पर देखिए मेरी गौले वाले जिठानी है यह उनके तीनों बच्चे है साइड में शुभम है यह इसमें कुर्ता पहन रखा है और यह बगल में मैं हूँ इदर साडी में और इसा कोई फेस्टिवल था जिसका हम लोग यहां पे छट पे आके बरत वगरा कोल रहे थे यहां देखिए यह भावी है जो रिसेंट भी नहीं रही है यह उनकी पिक है दिवाली प आओ छोटी भावी नीचे रहती तो नीचे आएक इमने दिवाली का पूझन करा यहां पे नहीं हम मैं पंके सितयों में का hormण में और प्रफर कश्पूइ थी तो यह मेरी सबसे बड़ी नंद है यह देखिए इससरा से दीरी मुझे गोध भर रही है यहमारे में गोध भरी जाती इस तरह से और डीरी िकिन के पहली बारी गई थी यहाँ पर यह दीदी की बेटी है जो शुबम के तिलग कर रही है तो आप देख सकते हैं पीछे मैं हूँ ब्लू साड़ी पेनी है मैंने यह मेरी मम्मी ने दी थी और नेक्स फिर आगे मैं आपको दिखाती हूँ है शुबम शेतान सिंग गौलिर की ही प दरशन कराय जाते हैं पहले तो वहां पर हम शुबम को पहली बार ले तो यहाँ पर भाग रहा था अ धिवाली की हίζει है दिवाली में देखिए दिये हैं मेरे बड़े भाई बहाबी की बेटी और ये शुबहूं